you will see me as Dulhan for the very first time on this channel. I made this supremely delicious banana coffee ice cream. Instant ice cream this is. ओके सो आप लोग सोचोगे इतना बन ठन के क्यों बैठी हूँ मैं और ये ब्लॉग की शुरुआत ऐसे क्यों हो रही है तो पहली बार तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो हे एवरीवन माय नेम इज शालिनी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल टुडेज वीडियो इज गोइंग टू बी अनलॉक ब्लॉग सो भारत में धीरे धीरे करके अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है सो इट्स करंटली 2 PM फ्राइडे है आज एंड आई नीड टू हेड आउट समवेयर दैट्स व्हाई आई एम ऑल ड्रेस्ड अप सो अ फैशन डिजाइनर फ्रॉम भोपाल रीच्ड आउट टू मी बाय अ म्यूचुअल फ्रेंड दैट ही वॉन्टेड टू डू अ फोटो शूट अ ब्राइडल फोटो शूट फॉर द लहंगा दैट ही हैज डिजाइंड फॉर हिज क्लाइंट तो पहले मैंने इसको बहुत थॉट प्रोसेस दिया वेदर आई शुड से येस और नॉट बिकॉज द पैंडमिक इज स्टिल आउट देयर एंड देन आई आस्क्ड हिम बंच ऑफ क्वेश्चंस दैट हाउ मेनी पीपल आर गोना बी इन्वॉल्वड वेयर वी आर गोना शूट इट अबाउट द सैनिटाइजेशन एंड एवरीथिंग सो आफ्टर ही अशोर्ड मी दैट प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए जाएंगे आई सेड येस टू him so this is my first ever photo shoot like a professional photo shoot which I'm going to be doing there's going to be 6 people involved there's going to be the designer jinka lehenga hum log pehen rahe 2 models me and shishti is the mutual friend jiske through he reached out to me I have shown her in one of my video agar aapne bandra wala video dekha hoga exactly 1 saal pehle film kiya tha maine wo video then there is going to be makeup artist she will be doing our bridal makeup and photographer aur unki assistant so after confirming all that I said yes to him and this entire weekend is going to be pretty hectic and there is something to show you and film so I thought let's just start the vlog already so I'm just going to do the touch up with my blush these are all the products which I used on my face today you know what mera Maybelline HD Fine concealer bhi khatam ho chuka hai mujhe naya mangana padega the last bit jo bacha tha na wahi maine apne face pe aaj lagaya hai And for lipstick, I'm wearing Vintage Pink by Lakme. So this is what I'm wearing. This top is from Koops.com and my jeans are from Forever 21. I'm also going to be wearing this necklace which I got from Joker & Witch Nykaa Fashion. If you haven't seen my June favorites wala video, go watch it. Usme maine isko mention kiya hai. I think I'm not going to do anything with my hair. I will keep it as it is. क्योंकि वो वैसे भी हल्के हल्के से ऑयली हो रहे हैं आई नीड टू वॉश माई हेयर टुमारो ओके सो आई एम ऑल रेडी आई विल बी टेकिंग माई मास्क फेस मास्क सैनिटाइजर हैंड बैग Hey guys, I've reached my destination. I'm like 20 minutes late. Let's go. I made it to Gaurav's place. Here's Gaurav. Hey Gaurav. So I'm wearing one of his design currently. कल इसका photo shoot है तो आज थोड़ा सा fitting के लिए आए थे हम लोग. This is my very first photo shoot, guys. Wearing a designer lehenga and also getting ready as a dulhan. So you will see me as dulhan for the very first time on this channel. I'm gonna go change now and then we will head home. Guys, so I've changed. We had a long conversation with Gaurav, and he has a beautiful collection. I will provide links to his store in the description box below. You can check it out. Now I think I should leave Gaurav. Bye. आपने हमारा बहुत सारा time खा दिया है. मैंने खाया है. नहीं नहीं दोनों ने एक साथ एक दूसरे का time खाया है. पापा. खोलो डिजिटल लाइफ वो भी ऑल आर सेफ आई जस्ट गॉट टू नो दैट दिल्ली में भूकंप आया है वॉशिंग माय हैंड्स बाय द वे ये आधा सामान ही पा रहे हैं इस तरफ से फिर भी पूरी कोशिश की गई है बैठने की ठीक है लियो गंदा बच्चा काट रहा है इसे फेंच ले क्या सारी टॉयज उसने निकाल दिए वहां से जल्दी लेके आओ लियो फेच लियो हाँ ले आओ उसको ले आओ फेच को अरे तुम खा लिया था तो एक भी फेच लेके नहीं आना लियो तुम्हारे पास चार्जर है
गधा बच्चा ये। चेंज इनटू माय घर के कंफर्टेबल कपड़े. दिस इज द टी शर्ट विच आई गॉट फ्रॉम गोवा अ वाइल बैक अराउंड 2 years अगो. आई स्टिल लाइक टू वेयर दिस. बहुत पुराना हो चुका है, फेड हो चुका है इसका कलर, बट फिर भी मुझे काफी पसंद है. आई ऑल्सो रिमूव माई मेकअप एंड डिड माई स्किन केयर. यू नो वॉट आई वॉज सपोज टू फिल्म इंट्रो एंड आउट्रो विच वॉज इन माई टू डू लिस्ट फॉर टूडेज वीडियो विच आई वॉज सपोज टू पोस्ट, बट मैंने अभी तक वो फिल्म किया नहीं एंड आई डोंट थिंक सो आई बी एबल टू फिल्म टूडे. सो आई एम पोस्टपोनिंग इट टुमारो. I'm very sweaty right now, so I will turn on the geyser because I need to do a hair wash today. I also need to apply a hair mask on my hair today. जब तक पानी गर्म हो रहा है गीजर में आई विल कूल डाउन अ बिट. थोड़ा सा ये जो स्वेटी स्वेटी सी हो रही हूँ वो कम स्वेटी स्वेटी सी हो जाऊँ तो ज़्यादा बेटर है. एंड देन वी विल कंटिन्यू टू फिल्म. So the reason I turned on the geyser because I wanted to use some lukewarm water to dilute my shampoo before shampooing my hair. If you haven't seen my current shower routine, click the I button and watch it. इसमें मैंने काफ़ी डिटेल में अपना हेयर केयर रूटीन भी मैंशन किया है. सो आफ्टर शैम्पूइंग माई हेयर एंड वॉशिंग दैम आई बी यूजिंग ट्रिचअप हॉट ऑयल ट्रीटमेंट हेयर मास्क. दिस इज देयर कैरेटीन डैमेज रिपेयर हेयर मास्क. ऑल्सो दिस इज 100% पैराबिन एंड सल्फेट फ्री. हाउ टू अप्लाई दिस हेयर मास्क, यू नीड टू अप्लाई दिस ऑन अ शैम्पूड एंड वेट हेयर. सो आई बी अप्लाइंग दिस फॉर द लेंथ ऑफ माई हेयर. आई डू नॉट लाइक टू अप्लाई प्रोडक्ट ऑन द स्कैल्प बिकॉज माई स्कैल्प इज एक्सट्रीमली ऑयली, बट आप चाहो तो इसको स्कैल्प पे भी यूज कर सकते हो. सो आफ्टर अप्लाइंग द प्रोडक्ट आई बी कीपिंग इट फॉर 10 to 15 minutes. यू कैन ऑल्सो अप्लाई हॉट एयर रैप टू गेट बेटर रिजल्ट. ऑल्दो माई स्कैल्प इज एक्सट्रीमली ऑयली, रेस्ट ऑफ माई हेयर इज वेरी फ्रिजी इन नेचर. दे लैक शाइन एंड दे आर सो unmanageable during humid weather. So this keratin hair mask brings back lot of shine and defrizzes the hair and makes them look very healthy and smoothens the hair. So that's why I really like to use it and it doesn't weigh down my hair at all. After keeping the hair mask for 10 to 15 minutes you can see that I'm rinsing the hair mask thoroughly using some normal water. Hey guys, so taken shower, I have done my skincare routine also. I'm gonna air dry my hair completely. So this is a really great hair mask. It has been working for my hair really well. मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा frizzy हैं नेचर में. वो wavy हैं टेक्स्चर में बट frizzy हैं नेचर में. जब humid weather हो जाता है बहुत ज़्यादा तो वो poofy से हो जाते हैं. It lacks shine, you know. So it has been really helping my hair to bring back lot of shine to my hair. It also keeps it very healthy looking और frizziness को भी कम करता है. This hair mask is available Amazon में and Vasu के खुद के वेबसाइट में. यू कैन गो चेक इट आउट. एंड नाउ आई नीड टू लाइक पोछ पाया मेरा पसीना क्योंकि नहाने के बाद ही मुझे पसीना आ रहा है. आई डोंट नो व्हाई मेरे साथ ऐसा होता है. एंड इन अदर न्यूज़ दैट इज़ गुड न्यूज़, माय ब्रदर इज़ कमिंग बैक होम आफ्टर 4 months ऑफ लॉकडाउन. वो अहमदाबाद में अकेला रह रहा था, वहाँ पे वो जॉब करता है. तो जब लॉकडाउन अनाउंस हुआ था तो हमने उसको बोला था कि तुम वापस मत आओ, वहीं पे रहो. फिर लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया, फिर वो आ नहीं पाया, तो अब वो आ रहा है आज. So yeah, we will meet our brother. If you haven't seen my brother, go check out the Ahmedabad wala vlog jisme maine usko dikhaya hai. So for lunch today I'm going to have pizza paratha. Ek slice already kha chuki hu. This is baigan ka bharta. Ye hai chana, uske sath maine dal liya hai. यूजली मैं रोटी खाती हूँ बट आज पिज़्ज़ा पराठा बनाया तो मैं पिज़्ज़ा पराठा खा रही हूँ. एंड दिस इज़ द स्टफिंग ऑफ द पिज़्ज़ा पराठा. सो गुड. So now I'm gonna make oats peanut butter cookies. So for that we need rolled oats. These are peanut butter and some dates. सॉरी गाइज, माई कैमराज बैटरी डाइड सो आई कुडंट फिल्म इट. सो मैंने इनको कुकी का शेप दिया है. मेरे पास थोड़ा सा डो ऑलरेडी बचा हुआ है. सो आई एम गोना शो यू हाउ आई गिव देम कुकी शेप. दिस गोज इनसाइड द माइक्रोवेव. आई एम गोना हॉट ब्लास्ट इट फॉर 7 मिनट्स.
Okay, I'm gonna do a taste test. It's still warm, but it's so good. इसको और मीठा बनाने के लिए जैगरी पाउडर या स्टीविया डाल सकते हो। कैसा है मम्मी? अच्छा लग रहा है, कुछ बनाया। ठीक है मम्मी, अब तो आपका बेटा आ गया मम्मी, अब आप उसकी पसंद की चीजें बनाओगी। तू तो उसके लिए बनाया लग रहा है मेरे को। नहीं, मैंने अपने लिए बनाया, उसके लिए क्यों बनाऊंगी मैं? जोर से बोलो हेलो। हेलो। ठीक है, तुम फ्रेश हो जाओ। दूर हो जाओ उससे सब। लियो। अरे। आ जाएगा वो बाद में, आ जा। आज चल। गाइस, मम्मी अपनी पुरानी पुरानी साड़ियाँ दिखा रही थी और लियो आके उस पर बैठ गए धप करके, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। हे लियो, हाय। उठ जाओ, उठ जाओ कि माँ की साड़ी के ऊपर से उठ जाओ, उठ जाओ। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय फिल्मिंग सेटअप। सो लियो ना सौरभ को देख के इतना खुश हो रहा था, उसके पीछे ही लगा हुआ था पूरे टाइम। सो अभी तो सौरभ फ्रेश हो रहा है, सो आई एम गोना कंटिन्यू फिल्मिंग। लेट मी शो यू द सेटअप ऑफ माइन। दिस इज़ व्हाट माय सेटअप लुक्स लाइक। यहाँ पे मैं बैठ के फिल्म करूँगी और पीछे से सेटअप कुछ ऐसा दिखता है। सो दीज आर टू सॉफ्ट बॉक्सेस विच आई गॉट फ्रॉम मुंबई इन द ईयर 2018। आई गॉट दिस स्टैंड सेपरेटली फ्रॉम amazon.in। ये स्टैंड्स बहुत ही ज़्यादा हैवी हैं। एंड देन देर इज दिस कैमरा विच आई गॉट एज अ विनर प्राइज। आई वॉज द विनर फॉर YT नेक्स्ट वुमेंटो वॉच क्रिएटर कैम्प 2019। सो उसमें मुझे ये कैमरा मिला था। ओके, एंड माई कैमरा इज कनेक्टेड टू दिस व्यू फाइंडर हियर। यू गाइज कैन सी मी। हे एवरीवन, एंड गेस व्हाट गाइज, क्योंकि मेरे पास इतना बड़ा स्टूल नहीं है तो मैंने इस पर कुशन्स डाल रखे हैं, उसके ऊपर मैंने अपना लैपटॉप डाल रखा, और लैपटॉप गिरेगा नहीं क्योंकि पीछे यहाँ पर ये सपोर्ट दे रहा है इसको, ये चेयर, क्योंकि मेरे पास कॉर्ड भी बहुत छोटा सा है, सो जुगाड़। And then I have all my essentials right here which I need to film the video. And now I will start filming the video. It will take around 1 hour or so. छोटा सा क्लिप फिल्म करना है जिसमें मुझे अपने बाल बनाने हैं जो रह गया था। तो हाँ, ये पूरा सेटअप जमाने में मुझे कुछ 1 घंटा लगा विद द प्रॉपर लाइटिंग एंगल सेटिंग्स, और हमेशा मुझे इतना ही टाइम लगता है, बट आई रियली लाइक माई जॉब, यू नो। हे गाइस, जस्ट गॉट डन फिल्मिंग, कर्लिंग माई हेयर वाला पार्ट। लुक एट दिस कर्ल्स, कितने अच्छे लग रहे हैं ना। ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहते ये वाले कर्ल्स, बट फिर भी मैनेजेबल दिख रहे हैं बाल, और अच्छे दिख रहे हैं बाल, और क्या चाहिए। हे गाइस, सो राइट नाउ आई एम एट माय वर्क स्टेशन। आई वाज चेकिंग द फुटेज फॉर टुडे, अब काफ़ी अच्छे आए हैं, सो आई विल कंटिन्यू एडिटिंग। सो मामा बॉट सम चीलास, दीज आर बेसन का चीला। आई थिंक दिस इज गोना बी माय डिनर फॉर टुडे। आई एम नॉट दैट हंग्री दो, सो आई एम गोना हैव लाइक वन ऑफ दीज विद सम सॉस। हे गाइस, रात के 11 हो रहे हैं, दीदी ना सो चुकी है, सो मैं बहुत धीरे बात करूंगी आप लोगों से। आई एम गोना बी यूजिंग दिस क्लींसिंग बाम टू रिमूव द मेकअप। हे गाइस, सो रिमूव्ड माय मेकअप, आल्सो डिड माय नाइट स्किन केयर। आई डोंट नो व्हाई आई कैन नॉट रियली टॉक, बिकॉज आई वॉज डूइंग द वॉइस ओवर फॉर द वीडियो, इसलिए शायद आई लॉस्ट माई वॉइस। आई कुडंट पोस्ट द वीडियो टुडे क्योंकि 10 बज चुके थे एडिट करते करते, सो मे बी आई विल गो थ्रू द वीडियो वंस अगेन टुमारो। आई नो इस पास्ट वीक में कोई कॉन्टेंट नहीं आया, उसके लिए आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, बट दिस वीक आई बी पोस्टिंग सो मच मोर कॉन्टेंट फॉर यू ऑल, इंक्लूडिंग दिस व्लॉग इट सेल्फ। और कल सुबह 8 बजे मेरा कॉल अप है, कल सुबह 8 बजे से शुरू हो जाएगा शूटिंग, सो आई नीड टू लाइक स्लीप। I know I should be sleeping right now, but I'm watching this Korean drama. I have to watch it. They have released a new episode.